साथियों, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल में। कनिष्ठ सहायक भर्ती जिससे संबंधित यह वीडियो है। यहाँ पे हम देखेंगे कि इसकी फाइनल कट ऑफ कितनी जाने वाली है और साथ ही यहाँ भी यह भी देखेंगे कि इसमें टोटल रिक्तियाँ जो हैं बढ़ी हैं या 1403 जो पद थे उतने ही हैं। तो आइए इसके बारे में आपको बताते हैं। सबसे पहले आपको बता दें 9 अप्रैल 2021 को रिजल्ट इसका डिक्लेयर किया गया था। 13,954 अभ्यर्थी यहाँ पे उत्तीर्ण हुए थे। 1403 पद यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे। हम आपको बता दें यहाँ पे जो 1500 कुछ बता रहे हैं पद, वो गलत न्यूज़ है, क्योंकि जो न्यूज़ ऑफिशियल नोटिफिकेशन में जो पद दिखाए गए हैं इतनी है और इससे ज़्यादा अब नहीं हो सकते हैं। पदों में संख्या में कोई बढ़ोतरी नहीं होगी। जो पद अब रिक्त होंगे वो अगली वैकेंसी में आएंगे। ठीक है, तो आप इस समस्या से दूर हो जाइए कि 1500 के ऊपर पद हो गए हैं। जो लोग कहते हैं वो गलत अफवाह फैला रहे हैं, क्योंकि 1403 ऑफिशियल नोटिफिकेशन में ऐसा दिया गया है। यहाँ पे हम आपको दिखा देते हैं जो कट ऑफ यहाँ पे दी गई है। यहाँ पे कट ऑफ आप देख सकते हैं, ये कट ऑफ दी गई है जो रिटन एग्ज़ाम की, और ये क्षेत्रीय आरक्षण यहाँ पे भी देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पे हम आपको बता दें कि इसमें जो कट ऑफ अनारक्षित की जो 42.23 गई थी कट ऑफ, ये टाइपिंग टेस्ट के बाद इसमें लगभग 29-30 नंबर इसमें इजाफा देखने को मिलेगा, क्योंकि एकेडमिक यहाँ पे जुड़ जाएगा। ठीक है, एकेडमिक जुड़ने के बाद यहाँ पे आपकी मेरिट बन के आएगी। तो यहाँ पे आप देख लीजिए अनारक्षित के लिए 42.23 कट ऑफ है। साथ में अगर 30 जोड़ दें तो 72.23, मतलब कि 70 से 72 के बीच में यहाँ पे कट ऑफ रहने की उम्मीद है। ठीक है, 70 से 72 जनरल की रहेगी। और अन्य पिछड़ा वर्ग की अगर बात करें तो इनकी 70 से नीचे रह सकती है, लगभग 68 से 70 के बीच में यहाँ पे अन्य पिछड़ा वर्ग की कट ऑफ रहने की जो है लग रहा है। अगर इसके बाद बात करें EWS की, तो इसकी भी कट ऑफ लगभग 70 से 72 के बीच में रहेगी। और SC की अगर बात करें अनुसूचित जात की, तो 42.82 है। ठीक है, 42.82 है, मगर इनकी कट ऑफ लगभग 25 अंक जोड़ दें, 42 में 25 अगर जोड़ देते हैं उतनी कट ऑफ यहाँ पे रहेगी। लगभग में बता रहे हैं 67 नंबर लगभग यहाँ पे कट ऑफ अनुसूचित जात की रहने वाली है। अनुसूचित जनजात की बात अगर करें तो 33.61 थी, इसमें अगर 20 अंक जोड़ दें तो 63.61 से कम ही रहेगी, ज़्यादा नहीं रहेगी कट ऑफ। और इसके बाद अगर बात करें हम क्षेत्रीय आरक्षण में, तो स्वतंत्रता संग्राम सेनानी के आश्रितों की 40.49 यहाँ कट ऑफ गई थी, मगर अब जो कट ऑफ इसकी जाने वाली है, इनकी 28 अंक जोड़ दें अगर 40 में, तो 68.49, लगभग 68 से 70 के बीच में यहाँ पे कट ऑफ इनकी देखने को मिल जाएगी। भूतपूर्व सैनिक के आश्रितों की अगर बात करें तो यहाँ पे भूतपूर्व सैनिकों की कट ऑफ 31.19 गई थी, मगर अब कट ऑफ जो जाएगी 31.19 प्लस 20, 51.19 से आसपास रहने की उम्मीद है। विकलांग की बात करें तो 39.40 कट ऑफ गई थी, इसमें अगर 28 अंक जोड़ दें तो उतनी कट ऑफ यहाँ पे देखने को मिल जाएगी। लगभग 67 से 70 के बीच में यहाँ पे देखने को मिल जाएगी। अगर महिला की बात करें तो महिलाओं की एक रिकॉर्ड इनको बड़ी संख्या में इनका जो है कट ऑफ गई है, सबसे हाईएस्ट कट ऑफ महिलाओं की गई है। तो यहाँ पे इनकी अगर बात करें तो 43.45 में अगर 30 अंक जोड़ दें तो उतनी कट ऑफ यहाँ पे जाने वाली है। 73 लगभग यहाँ पे कट ऑफ जाएगी। 73 से
71 से 74 के बीच में यहाँ पे कट ऑफ रहने की उम्मीद है। 71 से 74, ठीक है, इतनी फीमेल की कट ऑफ रहेगी। और वीडियो में हमने जितनी भी कट ऑफ पुरानी बताए लगभग उतनी ही कट ऑफ गई। आप देख सकते हैं इसका जूनियर असिस्टेंट का जो हमने कट ऑफ बताई थी एग्ज़ाम के बाद, और जो अभी रिज़ल्ट आया है इतनी ही कट ऑफ मैंने बताई थी। 41 से 42 के बीच में कट ऑफ रहेगी जनरल ओबीसी की, तो उतनी कट ऑफ गई। अन्य की भी हमने बताई थी ऐसे ही, और देख सकते हैं आप हमारे यूट्यूब चैनल में, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।